भाई पता है लिफ्ट में ऐसा पाद मारा कि मेरा चड्डी में छेदा हो गया। ये फ्लोर है खराब है। अरे भाई पता है मैंने लिफ्ट बहुत देर से पाद मार दिया। भाई पता है लिफ्ट में ऐसा पाद मारा कि मेरा चड्डी में छेदा हो गया। भाई पार्टी बोल के लंगर का बिरयानी खिला दिया ना, मेरा पेट दर्द कर रहा है। पिछवाड़ा चल रहा है। भाई पता है लिफ्ट में ऐसा पाद मारा कि मेरा चड्डी में छेदा हो गया। ट्यूशन में No. भाई लग रहा मैंने पाद मारा ना तो मेरे पैंट में टट्टी हो गया, थोड़ा गीला गीला लग रहा है। पिछवाड़ा चल रहा, खाली पाद पे पाद आ रहा भाई सुबह से। भाई पिछवाड़ा चल रहा, खाली पाद पे पाद आ रहा भाई सुबह से। शर्मा जी आपका पकौड़ा में क्या मिलाए थे?
मेरा पेट खराब हो गया, खाली पाद आ रहा है सुबह से सुबह में। No, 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 no. अरे बोले तो आप जो कल बिरयानी भेजे थे, अब चिकन का जगह मटन क्यों भेज दिए थे? तो पेट खराब हो गया, जानते हैं मटन से हमको एलर्जी है। अब पूरा पेट खराब हो गया मेरा एकदम। मज़ा आया। बोले आपको चिकन का, आप चिकन का जगह मटन भेज दिए, बोले तो उससे हमको एलर्जी है। मेरा पेट सुबह से हल्का हल्का नहीं हुआ है, मेरे पेट दर्द कर रहा है मेरा थोड़ा। I know